بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي الهاشمي القرشي المدني السيد البهي والسراج المزي نقطة دائرة الوجود صاحب المقام المحمود وصاحب الوقار وسكينة المدفون بأرض مدينة العبد المؤيد والمصطفى الأمجد ورسول المصدق أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين المنتجبين الأكرمين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا بهم تولى ومن أدائهم أتبرأ فلعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتاب المبين وفرقانه المتين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنهم فتية آمنوا بربهم صلوات محمد وآل محمد أرباب إيمان أولا آپ کی خدمت میں اس بابرکت جشن کے سلسلے میں تبریک و تہنیت عرض کر رہا ہوں. بابرکت محفل ہے، بابرکت جلسہ ہے، مگر حقیقت یہی ہے کہ بہرحال مجھ سے بہتر بیان تو خطیب عصر ہی کر سکتے ہیں، اس لیے غلام کا بیان بہرحال غلام ہی کا بیان ہے. مگر عزیزان گرامی، نہ جانے خطیب عصر نے کیوں مجھ پر اتنے اتنا لطف فرمایا کہ مجھے یہ بلندی عطا کی. لہٰذا میں شکر گزار ہوں خطیب عصر کا، مگر بہرحال یہ حقیقت ہے خطیب عصر کا ہی حق ہے کہ وہ سیرت و سیرت علی اکبر بیان کریں، اور الحمدللہ انہوں نے دو جملوں میں بیان کی سیرت علی اکبر، سورت علی اکبر. اس سے بڑا کوئی رتبہ جناب علی اکبر کا کیا ہو سکتا ہے کہ حسین نے فرمایا کہ علی اکبر رفتار میں، گفتار میں، سیرت میں، کردار میں میرے نانا رسول اکرم سے شباہت رکھتے ہیں. ایک صلوات بھیجیے بر محمد و آل محمد. گرامی سیرت اور سیرت آپ کے سامنے ہے، مگر میں ذرا مجبور ہوں، اس لیے آپ نے جشن میں لکھا ہے جشن مؤذن کربلا، آپ نے لکھا ہے جشن مؤذن کربلا، یعنی کوئی اذان دینے والا ہے تو اذان دینے والا والے کا کام بلانا ہوتا ہے. اب آپ اندازہ کیے اگر آپ جشن علی اکبر منا رہے ہیں تو اگر جناب علی اکبر کی آزان آپ تک پہنچ گئی
جیسے کہ خطیب عصر نے فرمایا ملا کے آسان اور مجاہد کے آسان اور ذرا دیکھیے آپ کے قانون تک اگر آسان پہنچ گئی تو آسان کی حقیقت کیا ہے؟ کدھر برا رہے ہیں جناب علی اکبر آپ کو ہم کو جوانوں کو اور آزاداروں کو ماتم داروں کو کدھر بلا رہے ہیں ذرا غور کیجیے گا. مگر بہرحال پہلے میں ایک جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں, اس آزان کے سننے کے لیے اس آزان کے سننے کے لیے مکتب امام جعفر صادق میں داخل ہونا پڑے گا. متوجہ ہیں؟ توجہ سے فرمائیے اور خاص طور سامعین متوجہ رہیں, تو مکتب امام جعفر صادق میں داخلہ لینا پڑے گا, اس کے بغیر آپ آزان کا لطف نہیں اٹھا سکتے, اس کے بدلے آپ تک آزان علی اکبر کی گونج نہیں پہنچ سکتی جب تک کہ مذہب جعفر صادق میں داخل نہ ہو جائیں. مگر جو امام جعفر صادق کا مکتب ہے ہم نے دیکھا دنیا میں ہر مکتب میں دنیا میں ہر کالج میں دنیا میں ہر مدرسے میں داخلے کے لیے کچھ شرائط ہوا کرتے ہیں, کچھ شرطیں ہیں, اگر شرطیں پوری ہو جاتی ہیں داخلہ مل جاتا ہے. کہیں بہرحال پرسنٹیج کی شرط ہے, اتنی پرسنٹیج ہو تب ہم داخلہ دیں گے, کہیں درجے کی شرط ہے. مگر امام صادق کے اس مکتب میں داخل ہونے کے لیے آزان علی اکبر سننے کے لیے بتائیے کیا شرط ہے, کون سی شرط ہے اگر آپ مکتب امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام میں داخل ہونا چاہتے ہیں؟ اگر آپ مدرسہ امام صادق میں, اس لیے آج بہرحال تاریخ تھی امام صادق کی, بس امام صادق نے آواز دی سنو, چاہے آپ کو سیرت بیان کرنا ہو, چاہے اشعار بیان کرنے ہوں, چاہے آپ کو بیان کرنا ہو, چاہے فضائل بیان کرنے ہوں, بس ایک بات یاد رکھو, ایک شرط ہے مکتب امام جعفر صادق میں داخل ہونے کی, وہ کیا ہے؟ امام صادق نے فرمایا تعلم الصدق قبل الحدیث, فضائل بیان کرنے سے پہلے سچے بن جاؤ. فضائل بیان کرنا ہو, حدیث بیان کرنا ہو, مناقب بیان کرنے ہوں اور شباہت بیان کرنا ہو, پہلے سچے بن جاؤ, جھوٹی باتیں نہ کہنا. معاف کیجیے گا, بڑی تلخ حقیقت عرض کر رہا ہوں, چاہے شعرا ہوں, چاہے خطبہ ہوں, چاہے سننے والے ہوں, چاہے کچھ اور ہیں, پہلی شرط ہے تعلم الصدق قبل الحدیث, حدیث بیان کرنے سے پہلے سچی باتیں سنو, سچ بن جاؤ, صادق بن جاؤ. کیوں؟ کونوا مع الصادقین, صادقین کے ساتھ ہو جاؤ. لہذا چند باتیں عرض کرنا ہے آزان علی اکبر کے بارے میں, مگر پہلی منزل یہ ہے پتہ پہچانیے کیا وجہ ہے, کیا وجہ ہے. حالانکہ ہمارے 14 معصومین علیہم السلام سب صادق ہیں, کیا حسن صادق نہیں, کیا حسین صادق نہیں, کیا علی صادق نہیں؟ ارے جن کی صداقت کا اعلان میدان مباہلہ کرے, اللہ نے صادق ان کو دکھلایا اور میدان میں دکھلایا, علی صادق, حسن صادق, حسین. مگر ہم نہیں کہتے ہیں علی صادق, ہم نہیں کہتے ہیں حسن صادق, ہم نہیں کہتے ہیں حسین صادق, ہم کیوں کہتے ہیں جعفر صادق؟ ذرا توجہ تو فرمائیے, اپنی ذمہ داری کو محسوس کیجیے, اس جشن میں بیٹھ کے کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام ایک مسئلے پر بار بار غمگین تھے, بار بار غمگین تھے اور آواز دے رہے تھے اللہ اکبر سننے والوں کو, آواز دے رہے تھے اپنے ماننے والوں کو. فرماتے ہیں اللہ اکبر, ان الناس ما اولوا علینا بالکس, ان لوگوں کو کیا ہو گیا, کتنا شوق ہے ان کو ہمارے بارے میں ہم سے جھوٹ باندھتے ہیں, جھوٹ باندھتے ہیں. امام صادق فرماتے ہیں کیا ہو گیا لوگوں کو ہمارے ساتھ جو آپ کو جھوٹ باندھتے ہیں؟ تو جھوٹ باندھنے کے دو طریقے تھے, بھرا آزان علی اکبر سنیے,
معاف کیجئے گا, میں آپ کی خدمت میں رہتا ہوں, مگر یہ ذمہ داری محسوس کیجئے. جھوٹ باندھنے کے دو طریقے تھے جو امام صادق نے فرمایا. ایک تو یہ طریقہ تھا, دری کہا جاتا تھا امام صادق نے ایسا فرمایا, حالانکہ امام صادق نے وہ نہیں فرمایا. اللہ کرتا ہے, ارے امام صادق فرماتے ہیں, امام صادق فرماتے ہیں, مگر معاملہ فرماتے ہیں کہ ہم نے نہیں فرمایا. توجہ سنیے گا, یہ ایک طریقہ تھا. چنانچہ علامہ امینی علیہ الرحمہ نے الغدیر میں 408,684 احادیث کی طرف اشارہ کیا ہے جو اہل بیت کے ساتھ جھوٹ باندھا گیا ہے. تعلم السر آزان علی اکبر سنیے. لہذا ذمہ داری ہے, کیا حال تھا اس وقت. چنانچہ عزیز زادہ گرامی درباری امام صادق ہے, ایک صلوات بھیجئے بر محمد والے درباری امام صادق ہے اور کچھ لوگ آ گئے. راوی ہے مائمون ابن عبداللہ, کچھ لوگ آ گئے امام کی خدمت میں, وہ نہیں جانتے ہیں یہ جعفر ابن محمد ہیں, وہ نہیں جانتے ہیں جعفر صادق ہیں, وہ نہیں جانتے ہیں کہ امام جعفر ہیں. میں سامنے آ گئے, تمہارا کیا کام ہے؟ کہا حضور ہمارا کام حدیث لکھنا. حدیث جمع کرتے ہو؟ کہا ہاں ہمارا کام ہے حدیث لکھنا, یہی ہمارا کام ہے. کہا اچھا یہ بتاؤ آج تک کچھ لکھا ہے؟ کہا حضور ہاں کچھ تو لکھا ہے, ہم تو جمع کر چکے ہیں. کہا کچھ سناؤ کچھ. یہ سامنے بیٹھے امام جعفر صادق مگر وہ نہیں جانتے ہی جعفر محمد ہیں. پس سناؤ. کہا حضور یہ حدیث سنیے, قال جعفر ابن محمد, قال جعفر ابن محمد, امام جعفر نے فرمایا ہے, النبی کلہ حلال الا الخمر, شراب سب حلال ہے مگر وہ حرام ہے جو خمر, جس کا نام خمر ہے. میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا کس کی طرح منسوخ کیا گیا, یعنی حدیث سامنے. راوی کہتے کہ مجھے غصہ آ گیا. کہا اچھا اور کچھ؟ کہا حضور ہاں سنیے. کہا فرمائیے. کہا قال جعفر ابن محمد, جعفر ابن محمد بیان کرتے ہیں کہ مولا علی نے فرمایا, لو اتیت برجلین یفضلنی علی فلان فلان لاجلدنہ. جعفر ابن محمد نے فرمایا کہ میرے جد علی نے فرمایا ہے, اگر وہ آدمی مجھے مل جائے جو مجھ کو اصحاب پر فضیلت دے گا میں اس کو کوڑے ماروں گا. امام سن رہے ہیں؟ نہیں نہیں مجھے بہت عمدہ بات کہنی ہے. آذان علی اکبر سنیے, مؤذن کا جشن منانا ہے. ارے امام سنا. اچھا وہ راوی کہتا ہے میں تڑپ رہا ہوں. امام نے کہا خاموش رہو. اچھا اور کچھ؟ کہا ہاں حضور. قال جعفر ابن محمد, فرمایا جعفر صادق نے کیا فرمایا؟ ہاں فرمایا کہ جب جنگ صفین ہوئی اور اس کے بعد جب علی نے دیکھا کہ اتنے مارے گئے تو علی رونے لگے, افسوس کرنے لگے. امام حسن نے فرمایا, بابا میں نے پہلے ہی تو منع کیا تھا مگر آپ میری بات نہیں مانے, آپ پچھتا رہے ہیں. ابے کہاں پہ کتنی حدیثیں سناؤں گا, یہ سب کس کی طرف نسبت کس کی طرف دی جا رہی تھی؟ امام صادق علیہ السلام کی طرف. بس امام صادق نے فرمایا, اچھا یہ بتاؤ تم نے جعفر ابن محمد کو دیکھا ہے؟ نہیں حضور ہم نے دیکھا نہیں. ارے کبھی ملاقات کی ہے؟ کہا نہیں حضور ہم نے کبھی ملاقات نہیں کی ہے. کہا اچھا اگر جعفر بن محمد آ جائیں وہ فرمائیں گے کہ ہم نے ایسا نہیں کہا ہے, یہ جھوٹ ہے, تم کیا کرو گے؟ کہا حضور ہم نہیں مانیں گے, ہم نہیں مانیں گے. کہا کیوں؟ وہ تو کہتا ہے کہ میں نے نہیں کہا, جھوٹ ہے, تم کیوں نہیں مانو گے؟ کہا حضور اس لیے کہ ہمارے سامنے ان لوگوں نے بیان کیا ہے جن کی شہادتیں عدالت میں قبول کی جاتی ہیں, انہیں ان کے سچ ہونے پر یقین, کہیں ایسا ہم میں بھی نہ ہو.
अरे मौजा आजान देने वालो सुनो, कहीं ऐसा हमारे सामने भी ना हो। मसलन हम कहते हैं फुलान साहब ने ऐसा कहा, अगर वो सामने आता है वो कहते हैं मैंने नहीं कहा, हम नहीं मानेंगे इसलिए फुलान ने बयान किया है। एक सलावत भेजे बार मोहम्मद वाले मोहम्मद, बलदावा सलावत भेजे बार मोहम्मद वाले मोहम्मद। इमाम ने फरमाया अच्छा नहीं मालूम, कहा नहीं, काशिफ लिखो एक हदीस और, जब तुम्हारा काम हदीस लिखना है ये तो एक हदीस और लिखो। कहा हुजूर आपका नाम, कहा तुम्हें इससे क्या मतलब, तुम्हें तो अहादीस लिखने का काम है ना, लिखो। उन्होंने कलम उठाया, इमाम ने फरमाया लिखो, मन कज़बा अलैना अहलल बैत, قال رسول الله صلى الله عليه واله, رسول اسلام نے فرمایا ہے من كذب علينا اهل البيت حشره الله يوم القيامه اعمى ويهوديا, جو ہم اہل بیت کو اہل بیت سے جھوٹ باندھے گا, جھوٹ نسبت دے گا, تو اللہ کل قیامت کے دن اس کو اندھا بھی اٹھائے گا یہودی بھی اٹھائے گا। बच्चे हैं कि नहीं, लिहाजा कितनी जिम्मेदारी है, जो आजान अली अकबर सुने वो पहचाने कौन हदीस सही है कौन हदीस गलत है, ये कौन बताएगा, बड़ी जिम्मेदारी है। ये एक तरीका था झूठ बोलने का अजीजान ग्रामी, ये एक तरीका था अहले बैत के साथ झूठ बांधने का। दूसरा तरीका इमाम फरमाते हैं, एक सलावत भेजिए बर मोहम्मद वाले मोहम्मद, शोरा भी तवज्जो करें, खुतबा भी तवज्जो करें, उलमा भी तवज्जो करें और आजादार भी तवज्जो करें। इमाम ने फरमाया दूसरा जो हमसे झूठ बांधा जाता है, इन्नी उहद्दिसु अहद्दिसुहुम बिहदीस, मैं उन लोगों से एक हदीस बयान करता हूं, कोई आता है मैं उसके सामने एक हदीस बयान करता हूं, हत्ता ला यखरुज हत्ता यतअव्वलहु अला गैर ताबीले, अभी मुझसे दूर भी नहीं होने पाता वो उस हदीस का अपना मतलब निकालता। नहीं तवज्जो कर पाए, अरे माशाल्लाह कदरदान है वल्लाह, इल्म के कदरदान। इमाम फरमाते हैं कि मैं हदीस बयान करता हूं मगर जो सुनता है वो उसके अपने माना निकालता है, हमारा माना बयान नहीं करता, जो हमारा माना होता है वो बयान नहीं करते। क्यों ऐसा क्यों? इमाम फरमाते हैं इसलिए वो लोग तलब नहीं करते, हासिल नहीं करते, बेहुबिना व बेहदीसना मा इंदल्ला, यानी जो अल्लाह के पास है उसको तलाश नहीं करते हमारी हदीस के जरिए। इन्नमा यतलबून दुनिया, हमारी हदीस के लिए अपने दुनिया कमाना चाहते हैं। सलावत भेजे बर मोहम्मद वाले मोहम्मद, मेरे हदीस बयान करते हैं या तो अपनी शोहरत हासिल करने के लिए या तो कुछ पैसा हासिल करने के लिए, गलत माना बताते हैं। वो तावील ने जो अहले बैत ने हद ये है, इमाम ने खुद फरमाया मैंने एक हदीस कहा, मैंने ये कहा इधा अरिफ्ता फाखल मौशेद, जब तुम पहचानोगे जब तुम्हें मारिफत हो हासिल होगी फिर तुम अमल करो। तो लोगों ने इसका मतलब क्या निकाला, चलो इमाम की मारिफत होनी चाहिए उसके बाद शराबी पियो कोई बात नहीं, नमाज ना पढ़ो कोई बात नहीं, हाज ना करो कोई बात नहीं, ज़कात ना दो कोई बात नहीं। इमाम सादिक फरमाते हैं मैंने ये नहीं कहा था, मैंने ये कहा था जब तुम इमाम जमाना को पहचानोगे फिर अमल करो, चाहे कम करो चाहे ज्यादा करो वो कबूल होगा। एक सलावत भेजे बर मोहम्मद वाले मोहम्मद,
वो पीछे वाले क्यों नहीं सलावत भेजते भाई, क्या थक गए हो क्या? मलंदावा सलावत भेजिए मर मोहम्मद वाले मां। लिहाजा जिम्मेदारी है, झूठे फजाइल नहीं पढ़ना है, माफ कीजिएगा, क्योंकि कभी बालक कभी खतीब आता है मिंबर पर, ऐसे फजाइल बयान करता है जिनका वजूद भी नहीं होता। नहीं, जिम्मेदारी है। फिर क्या जिम्मेदारी है? किसका जश्न मनाना है हमको आज? मौजिने करबला। तो मौजिने करबला ने किधर बुलाया? अल्लाह अकबर। बहर हाल तो जो मौजिने करबला था उसका कमाल ये था कि वो जवान था। आजान भी जवान, उठना भी जवान, चलना भी जवान, फिरना भी जवान है। जवान के नहीं, मगर कौन जवान? इसीलिए खतीब असर ने फरमाया शबाहत पैगंबर थी। क्यों? पैगंबर ने ऐलान किया था अनल फता व अबनुल फता अखुल फता, मैं खुद जवान हूँ, जवान का बेटा हूँ, जवान का भाई हूँ। एक सलावत भेजे बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। नबी ने फरमाया मैं भी फता, मैं फता का बेटा, मैं फता का भाई। ने पैगंबर ने फरमाया उसी के शबी है ना जनाब अली अकबर, यानी फतुवत अल्लाह अकबर, पैगंबर में फतुवत, जनाब अली अकबर में। तो ये फता, ये जवान कौन होता है? अगर नबी फता हैं, अगर नबी फता के बेटे हैं, अगर नबी फता का भाई है, तो ये फतुवत क्या है? क्या फतुवत जवानी कौन सी? 18 बरस की है? तो पैगंबर को तो 63 बरस के थे। नहीं तवज्जो फरमाया, तो पैगंबर फरमाते मैं फता हूं, मैं जवान हूं, मैं मुतवज्जा रहिएगा, है ना? अच्छा, अगर हम कहेंगे फरमाया मैं फता का भाई हूं, अली अलैहिस्सलाम क्या 18 बरस के थे? अच्छा, मैं फता का बेटा हूं, तो जनाब इब्राहिम क्या 18 बरस के थे? फिर फतुवत क्या है, जवानी क्या है? जिधर आपको जनाब अली अकबर बुला रहे हैं, आजान दे के बुला रहे हैं कि जवान हो जाओ। कौन है जवान? इन्नमल फता मन आमन वत्तका। जवान वो है जिसका ईमान भी जवान हो, जिसका तकवा भी जवान हो। जिसका ईमान भी जवान हो, जिसका तकवा भी जवान हो। इसीलिए कुरान मजीद ने उनको भी जवान कहा जो 90 बरस के थे, अरे उनको जवान कहा जो 120 बरस का था। कुरान कह रहा है कि वो जवान है 120 बरस का, 90 बरस का जवान है, 100 बरस का जवान है। परवरदिगार वो जवान कैसे कहा? सिन में न देखो, इन्नहुम फितया आमनु बिरब्बिहिम, वो सब जवान थे क्योंकि उनका ईमान जवान था। आप सिर्फ मर्द जवान नहीं, तवज्जो फरमाइया, सिर्फ मर्द नहीं औरतें भी जवान हैं। क्यों? कौन है जवान? 13 बरस का, 18 बरस का, 30 बरस का? मुमकिन है 30 बरस का हो, सबसे ज्यादा बूढ़ा हो। मुमकिन है 20 बरस का हो, सबसे ज्यादा बूढ़ा हो। क्यों? जवान कौन है? अल्हम्दुलिल्लाह, आप तो जानते ही, जवान का ऐलान तो ओहद में हुआ, जहां आवाज दी गई ला फता इल्ला अली, ला सैफ इल्ला ज़ुल्फिकार। एक सलावत भेजिए बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। नारे हैदरी, नारे फैशाद होता है निजाने ग्रामीण, जवान कौन है? लैस फतल फितियान मन रोह वक्त दौ लिशुर्ब सबूहिन और लिशुर्ब गबू की। अरे जवानों का जवान वो नहीं है
जो घर से सुबह को निकले शाम को घर से निकले आओ बाजार चला जाए थोड़ा गुटखा खाया जाए। आओ बाजार चला जाए चाय पी ली जाए और शहर सपाटा खड़े किया जाए। उधर जाओ इधर जाओ घूमने जाओ सुबह को शाम को क्या ये जवान है? अरे जाना जरूरी है घर से निकलिए तवज्जो सुनिएगा। तो वो जवान नहीं है जो सुबह शाम को घर से निकलता हो हवा खूरी के लिए बाजार जाने के लिए शहर सपाटे के लिए गुटखा खाने के लिए। तो जवानों का जवान नहीं फिर जवानों का जवान कौन है? तवज्जो फरमाइए। लैस फतल फितियान मन रोह वक्त दो लिशुर्ब सुबुहिन और लिशुर्ब गुबुकिन वलाकिन फतल फितियान। जवानों का जवान है मन राह वक्त दा जो सुबह को घर से निकले शाम को घर से निकले अंदर न बैठा रहे निकले मगर क्यों ले जुर अदविन आवले नफिस यकी। बस दो मकसद हो या किसी दुश्मन को नुकसान पहुंचाना हो या किसी दोस्त को फायदा पहुंचा। सलावत भेजा पर मोहम्मद वाले घर से निकलो घर से निकलो घर में न बैठो मगर दो मकसद या तो दुश्मन को नुकसान पहुंचाओ। किसको? दुश्मन को। किसको? किसको नुकसान पहुंचाना है? किसी मोमिन से जरा अनबन हो गई उसको नुकसान पहुंचा रहे हैं अभी जो फरमा रहे थे भाई जिससे होता है भाई अनबन होती है जरा सी होती है तो क्या उसको नुकसान पहुंचाना है? अरे मोमिन को नुकसान पहुंचाना है। इमाम सादिक ने फरमाया इमाम मूसा काज़िम ने फरमाया मन आदा शियतना जो हमारे शिया को दुश्मन रखता है वो हमारे शिया को दुश्मन नहीं रखता वो हमको दुश्मन रखता है। किसी शिया को किसी मोमिन को नुकसान पहुंचाना अहले बैत को नुकसान पहुंचाना है। अरे भूल गए इन्नी सिलमुल्लिमा सालमकुम वहर्बुल्लिमा हारबकुम। ए मेरे मौला मैं उससे दोस्ती रखूंगा जिससे आपकी दोस्ती है मैं उससे दुश्मनी रखूंगा जिससे आपकी दुश्मनी है। अब ये आजादार है ये मातमदार है ये मजलिस करने वाला है आपसे जरा सी अनबन हो गई तो क्या दुश्मन है? अरे दुश्मन नहीं अख्तिलाफ हो गया मुतवज्जह है कि नहीं? फिर किसको नुकसान पहुंचाइएगा? किसी हमसाये को नहीं। कुरान ने कहा घर से निकलो मगर पहुंचा दो नुकसान किस दुश्मन को? अलम अहदलकुम या बनी आदम अल्ला ताबुदु शैतान इन्नहु लकुम उदुवुन मुबीन। तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन शैतान है। सलावत भेजे पर मोहम्मद तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन शैतान है। शैतान को नुकसान पहुंचाओ ये जवान है जो घर से निकले शैतान की कमर तोड़ने के लिए। कब? अरे जब जवान निकलता है नमाज के लिए शैतान की कमर टूट जाती है। जवान सदका देता है दर्राए खुदा कुछ खर्च करता है शैतान अपनी नाक रगड़ता है। अरे शैतान को नुकसान पहुंचाओ घर से निकला जवान बन जाओ खासतौर इस दौर में इस जमाने में। अब चाहे शैतान शैतान कूचक हो छोटा शैतान चाहे शैतान बुजुर्ग हो शैतान बुजुर्ग हो तवज्जो सुनिएगा। दो जुमले ज़ादे ग्रामी इसलिए आज़ान सुन रहा हूँ मौज़िन का जश्न पढ़ रहा हूँ
बुला रहा है हमको अल्लाह अकबर, शैतान को नुकसान पहुंचाओ। और अगर शैतान को आपने नुकसान नहीं पहुंचाया तो कौन सा तरीका है शैतान की कमर तोड़ने का? पढ़िए सूरह निसा, इरशाद होता है وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ, जब उनको खबर मिलती है चाहे खौफ की चाहे खुशी की चाहे गम की चाहे शादी की, जब कोई खबर मिलती है फतह की या शिकस्त की, अज़ाऊ बे फौरन फैला देते हैं, अफवाहबाजी करते हैं। अरे किसने कहा? अरे बीबीसी ने कहा। अरे किसने कहा? भाई साहब जर्मनी ने कहा। इशारे कर रहा हूं क्योंकि दिन ऐसे हैं, तवज्जो सुनिएगा, है ना, फैला देते हैं। लौ रद्दूहु इला रसूल, काश ये खबर पहुंचाते रसूल के पास। अरे परवरदिगार रसूल तो पर्दे गायब में है, हम कैसे इस खबर को रसूल के पास पहुंचाएंगे? फरमा रहा है अल्लाह वह इला उलिल आम्र, अगर रसूल के पास नहीं उल अम्र के पास पहुंचा दो। मगर साहिब अम्र दो तरह का है, साहिब अम्र दो तरह का है, एक साहिब अम्र जाती है, एक साहिब अम्र अरजी है। मुतवज्जह है? देखिए जाती और अरजी समझिए, देखिए शैतान की कमर तोड़ रहा है भाई, क्योंकि यहां पे इलिया अकबर मैदान करबला में आए थे। एक सलावत भेजिए मोहम्मद वाले। जाती और अरजी माशाल्लाह समझते हैं कि नहीं? देखिए आग जलाती है कि नहीं? कुछ चीज डाल दिए जला देगा, डालिए जला देगी आग, जला देगी कि नहीं? लेकिन लोहा नहीं जलाता। लेकिन अगर लोहे को आग में रखिएगा फिर जब निकालिएगा क्या हाथ लगा सकते हैं? आप जलाएगा कि नहीं? अपने कमाल से नहीं। अपने कमाल से नहीं, जो आग से उसने कमाल लिया। तो ये अरजी है, आपको जाती है, आग जाती कमाल से जलाती है, लोहा अरजी कमाल से जलाता है। मुतवज्जह है कि नहीं? इसीलिए कुरान मजीद ने कहा उलिल अम्र दो है, एक उलिल अम्र वो है जिसके लिए इमाम मोहम्मद बाकर ने फरमाया, सलावत भेजिए बरकात, एक उलिल अम्र जिसके बारे में इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम ने फरमाया। क्या फरमाया? फरमाया इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम ने, अगर तुम्हें कोई ये कहे बताओ तुम्हारा इमाम कहाँ है, साहिब अम्र कहाँ है, बारवा इमाम कहाँ है, तो ज्यादा बातें न करना, उसके सामने सूरह इन्ना अंजलना पढ़ना। पढ़ो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिल वमा अदराका लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर तनज़्ज़लुल मलाइका। ने पहले कहा अंजलना, हमने कुरान को नाजिल किया, माजी का सेगा, मगर उसके बाद कुरान कहता है तनज़्ज़लु, मलाइका नाजिल होते हैं। लेकिन नहीं नाजिल हुए, नहीं नाजिल होते हैं हर जमाने में, हर दौर में। क्या करने के लिए? तनज़्ज़लुल मलाइकातु मिन कुल्ली अम्र, अम्र लेके नाजिल होते हैं। इमाम फरमाते हैं आप दुश्मन से पूछो किसके पास आते हैं, अब्दुल रज़ाक के पास। अब्दुल मलिक के पास? अरे क्या गुलाम रसूल के पास आते हैं? जब अम्र लेके आते हैं तो कोई साहिब अम्र है। सलावत भेजिए पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। कोई साहिब अम्र है जिसके पास मलाइका आते हैं, अब बताओ। मगर ये साहिब अम्र जाती है, इसलिए इसके पास मलाइका नाजिल होते हैं। ये अम्र करता है, हुक्म खुदा बयान करता है खुद अपनी जात से। मगर दूसरा साहिब अम्र, तवज्जो सुनिएगा,
तो ये क्यों नहीं अपनी खबर को साहिब अमर के पास पेश करते हैं? लअलिमहुल्लज़ीना यस्तंबितूना, तो तब उसके पास जाओ जो इस्तिंबात करता है। साहिब अमर जाती नहीं, साहिब अमर आराजी है। क्या अर्ज करूं भाई? अरे जवान मेरा चला जवान हो जाए भाई। मैंने कहा जवान, अल्हम्दुलिल्लाह सब जवान हैं, सब जवान हैं, है ना भाई। मैं यूं अर्ज करूंगा इसको, मैं यूं अर्ज करना चाहता हूं, एक सलावत भेजिए बर मोहम्मद वाले। अरे इजाजत दीजिए मुझे पढ़ने का। सुनिए, इमाम रजा फरमाते हैं, पढ़िए सूरह मुल्क, पढ़िए सूरह मुल्क 29वें सिपारे का पहला सूरा आखिरी आयत। कुल अरअयतुम इन असबहा माउकुम गौरा, क्या तुमने देखा जब तुम्हारी आंखों से पानी गायब हो जाए? फमन यातीकुम बिमाइन मईन, बस कौन है जो तुम्हारे पास हयात का पानी लाएगा? दुनिया, तवज्जो सुनिएगा, दुनिया की जिंदगी, कायनात की जिंदगी, हर चीज की जिंदगी पानी से है, है ना। तो इमाम फरमाते हैं जब पानी है, मुतवज्जो है कि नहीं, पानी है लेकिन कभी कभी ये गायब हो जाता है। अब कुरान कहता है अब कौन लाएगा? अब मुतवज्जो है, अपने अल्फाज में अर्ज करूं, सुनिए, जब कुएं में पानी होता है कभी बराबर होता है किनारे के साथ, है कि नहीं, सामने है ना, जो चाहे पिए, कोई लोटा चाहे लेके जाए, कोई बाल्टी लेके जाए, किसी से पूछना है नहीं, अब है पी रहा है। लेकिन अगर पानी नीचे चला गया, आंखों से गायब, अब दिखाई नहीं देता, अब अगर पीना है, भमयाती को बीमारी महीन, अब क्या करना है? डोल डालिए, खींच लीजिए, है ना भाई, खींच लीजिए, जितना चाहे खींच लीजिए, पी लीजिए। और अगर फुर्सत नहीं तब उसके पास जाइए जिसने खींचा है। प्यास लगी है ना, जिंदगी जरूरत है ना, हयात जरूरत है ना, तो खुद खींच नहीं सकते, उसके पास जाइए जिसने खींचा है। मुतवज्जे हैं कि नहीं? तो इस खींचने को उलमा बैठे हैं, इसको अरबी में नब्त कहते हैं। नब्त यानी पानी, कुएं से पानी के तह से खींचना नब्त कहते हैं, इसको इस्तिंबात नहीं कहते। तो इस्तिंबात किसको कहते हैं? तवज्जो सुनिएगा, इस्तिंबात इसको कहते हैं, इसी तरह जब तक इमाम जाहिर है पानी बराबर है, पानी बराबर है, कुएं के बराबर पानी है, जितना चाहिए पी लीजिए, हसन के पास जाइए, हुसैन के पास जाइए, मूसा के पास जाइए, रिजा के पास जाइए, तकी के पास जाइए, नकी के पास जाइए, सबके सामने जाइए, पीजिए, किसी से थोड़ी पूछ भी पूछना है। अरे पीते रहिए, पीते रहिए, लेकिन अगर पानी नीचे चला गया, इमाम पर्दे गैब में, आप जाने के नाम ही, तो अब अगर इमाम पर्दे गैब में है, पानी पीना है, तो अपनी फिक्र की डोल को अकल की रस्सी से उलूम अहले बैत में डालकर इस्तिंबात कीजिए। खींच लीजिए, खींच लीजिए, पी लीजिए, और इसी खींचने को इज्तिहाद कहते हैं। यही खींचने वाला मुज्तहिद है, यही खींचने वाला मरजा है। अरे आप भी मेहनत कीजिए, मुज्तहिद बन जाइए, हम सलाम करेंगे कि एक मुज्तहिद का इजाफा हो गया।
अब अगर नहीं खींच सकते तो उसके पास जाइए जिसने खींचा है, इसी को तकलीफ कहते हैं। इसको तकलीद कहते हैं, इसको तकलीद कहते हैं। माफ कीजिए एक जुमला सुनिए जे, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से लोग कहते हैं हम अखबारी हैं। अरे मैं सीने से लगाऊंगा अखबारी को, मैं एहतराम करूंगा अखबारी को, मगर अखबारी हो। अरे धोखा न दीजिए कौम को, शैतान की कमर तोड़िए, आज शैतान की कमर तोड़िए। जो कहते हैं अखबारी, मैं सलाम करूंगा अखबारी को। क्यों अजीजाने गिरामी, जो खींचने वाले होते हैं ना, ये दो किस्म के हैं। मुतवजह है, मुतवजह रहिएगा। इमाम पर्दे गैब में है, उलूम अहले बैत में अपनी फिक्र का ढोल डालने वाले दो किस्म के मुतवजह हैं कि नहीं। एक है उसूली, एक है अखबारी। उसूली कहते हैं कि हमारे पास चार कुएं हैं। उसूली कहते हैं हमारे पास चार कुएं हैं। एक है कुरान, डालो वहां से नहीं निकला। हदीस डालो वहां से नहीं निकला। अकल वहां से नहीं निकला। इज्मा, चार कुएं हैं जहां से हुक्म खुदा निकालते हैं। अखबारी कहते नहीं भाई माफ कीजिए, मेरी बात समझ में कुरान नहीं आता है। अकल क्या है, इश्मा क्या है, मैं सिर्फ एक कुएं में अपनी फिक्र का डोल डालूंगा, वो हदीस है। तो अखबारी भी मुश्तहिद है, इसलिए वो भी खींचता है, मगर अखबारी कुएं से। अगर आप वाकई अखबारी कुएं से खींचते हैं, हुक्म खुदा पैदा करते हैं, हम सलाम करेंगे, एक मुश्तहिद का इजाफा हो गया। कहा नहीं नहीं हम खींचते नहीं। फिर शेख सदूक ने लिखा, शेख तूसी ने लिखा, तो मैंने कहा आपने भी तो खुद खींचा नहीं, आप भी किसी के पास गए। आप भी तो किसी के पास गए, गए कि नहीं। फर्क ये है, आप मुर्दे के पास गए, हम जिंदा सिस्तानी के पास। सलावात भेजिए पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। मैं शैतान, मुझे शैतान बयान करना है, एक जुमले में शैतान बयान करूंगा। एक सलावात भेजिए पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। यानी जब आप कहते हैं मैं अखबारी हूं, मैं हदीस पर अमल करता हूं, मैंने पूछा कहां से लिया, कहा शेख सदूक ने लिखा, शेख तूसी ने लिखा, अल्लामा मजलिसी ने लिखा। यानी आप भी उसी के पास गए जिसे खींचा है, खुद नहीं खींचा, खुद नहीं खींचा, आप भी गए किसी के पास। फर्क ये है, हम जब जाते हैं हम कहते हैं सिस्तानी साहब ने फरमाया, रहबर ने फरमाया, हम जिंदा के पास जाते हैं, आप मुर्दे के पास। फर्क नहीं, आप अखबारी हैं कहां, अखबारी तो मुश्तहिद है।
कहा नहीं नहीं हम किसी की तकलीद नहीं करते। मैंने कहा क्यों? कहा हम इमाम जमाना की तकलीद करते हैं और किसी की नहीं। माफ कीजिए इमामत की तवहीन न कीजिए, इमाम की तकलीद नहीं होती है, इमाम की इताअत होती है। इसलिए इमाम साहिब अम्र है, अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल व उलिल अम्र मिनकुम। इमाम साहिब अम्र जाती है, जो जाती होता है उसकी तकलीद नहीं होते, उसकी हुक्म की इताअत होती है। तकलीद होती है जिसने खींचा है, किसने खींचा है। बस अजीजाने ग्रामी, अब अगर ये खींचने वाला न हो, कमर पानी शैतान की कमर तोड़ना है, अगर ये खींचने वाला न हो, अगर ये रहबर न हो, अगर आयतुल्लाह सिस्तानी न हो, अगर ये इश्तहाद करने वाला न हो, ये क्या है? फलाला फजलुल्लाह अलैकुम व रहमतो, ये रहमत खुदा है, ये फजल खुदा है। ये जमान है गैबत में फकी होता है जो खींचता है। अगर ये फकी नहीं होगा, अगर वही वली अमर नहीं होगा, लतबा तुम शैतान, सब शैतान के पीछे दौड़ते। इल्ला कलीला मगर कम, मुतवज्जे हैं कि नहीं? अगर वली फकी नहीं, सब शैतान के पीछे, जहां वली फकी होता है वहां शैतान के पीछे नहीं। यही राज है, जिन मुल्कों के पास वली फकी नहीं वो अमरीका शैतान बुजुर्ग के। तो वो शैतान बुजुर्ग के पीछे हाथ जोड़े हुए हैं, हुजूर हमको बचाइए, हमको बचाइए। कुरान कह रहा है अरे शैतान की कमर तोड़ो, वली फकी के पीछे दौड़ो। एक सलावत भेजिए बर मोहम्मद वाले मोहम्मद, बुलंद आवाज सलावत भेजिए। वली फकीर जरूरी है, वली आमर जरूरी है, जो शैतान को झुकाता है, जो शैतान की नाक रगड़ता है, जो शैतान की कमर तोड़ता है। यही राज है आज के जमाने में आपकी जिम्मेदारी, खासतौर जवानों की जिम्मेदारी, चाहे बेटा हो चाहे बेटी, चाहे बहरहाल मैंने अर्ज किया 50 बरस का भी जवान ही है मगर ईमान जवान हो। इसी को अल्लामा इकबाल ने फरमाया, दुनिया को है, दुनिया को है फिर मारके रूह बदन पेश, हालात बन गए। अल्लामा इकबाल कह रहे हैं कि जंग छिड़ गई, एक तरफ रूहानियत, एक तरफ शैतानत, एक तरफ मादियत, दूसरी तरफ मानवियत, एक तरफ इमामत, दूसरी तरफ शैतानत, जंग छिड़ गई। नहीं तवज्जो फरमा रहे हैं, जंग छिड़ गई इस वक्त दुनिया में। देखिए दुनिया एक तरफ, इमामत एक तरफ, विलायत एक तरफ, जंग छिड़ चुकी है। दुनिया को है फिर मालिक रूहो बदन पेश, एक तरफ रूहानियत, एक तरफ मादियत, एक तरफ लिल्लाहियत, एक तरफ शैतानियत। तो क्या हुआ? कहे से तहजीब ने अपने दरिंदों को उभारा। मैं समझ रहा हूँ क्या पा रहे, उर्दू अदब भाई, मैं उर्दू अदब तो जानता नहीं। तहजीब ने अपने दरिंदों को उभारा, तहजीब के नाम पर, कल्चर के नाम पर, तहरीक के नाम पर, तरक्की के नाम पर, समझो समझ, दरिंदे की आगे बढ़ गई। मैं शायद ये जुमला नहीं पहुंचा आप तक, बहरहाल हम आप तो सुनते हैं। तहजीब ने कल्चर के नाम पर, तहजीब के नाम पर, तमद्दुन के नाम पर, और अगर पर्दे में चलोगे तहजीब खत्म हो जाएगी। पर्दा उतारो वरना तरक्की नहीं करोगे। मैं मजा नहीं करूंगा,
मगर अल्लाह अकबर अल्लामा इकबाल फरमाते हैं आप जवान के लिए, इबलीस को है यूरोप की मशीनों का सहारा। इबलीस को है यूरोप की मशीनों का सहारा। ये शैतानी बुजुर्ग है ना, उनको भी बुलाता है, इनको भी बुलाता है, उनको भी लाता है। अपने एटम बम पर भरोसा, हाइड्रोजन पर भरोसा, अपनी टेक्नोलॉजी पर भरोसा। अरे तुम, ये तो शैतान का यूरोप की मशीनों की जरूरत है, मगर अल्लाह आवाज दे रहा है। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, अल्लाह को है पा मर्दिए मोमिन पर भरोसा। नेक सलावत भेजे पर मोहम्मद वाल थका दी। एक इस्तकामत, दुनिया परेशान है, दुनिया परेशान है कि ये कैसा है, इतनी पाबंदियां लगा दी हमने, तम भी टूटता नहीं है। ये नहीं, अरे कितना खुश होना चाहिए, आपने ऐसा जमाना देखा। अब जमाने जवान बन जाइए, मैं तलक पढ़ूंगा भाई, फिर आप चाहे बुलाइए या ना बुलाइए, अब कड़वा पढ़ूंगा, बहुत तलक पढ़ूंगा, क्योंकि मुझे एहसास हो रहा है जवान सो रहा है, अभी अभी आजान पर जाग नहीं रहा है। सुनिए आप कितने खुशकिस्मत है, जवान जहां इमामत है, जवान जहां विलायत है कि नहीं। दुनिया एक तरफ है, एक मर्द मोमिन भाई, ईरान में रहबर, इराक में आयतुल्लाह सिस्तानी, दुनिया डर रही है इनके पास है क्या। अरे तुम्हारे पास हाइड्रोजन बम है, तुम्हारे पास नाइट्रोजन बम है, अरे तुम्हारे पास, अरे अमेरिका तुम क्यों बुला रहे हो, जर्मनी को भी, बर्तानिया को भी, सबको क्यों बुला रहे हो, एक आदमी। अल्लाह को है पा मर्दिए मोमिन पर भरोसा। कड़वा पढ़ूंगा है, फिर मैं जलालपुर वाले बुलाएं ना बुलाएं, एक बात सुन लें, अल्लाह अकबर, मौला अली मिंबर पर है कि नहीं, आवाज दी सलोनी सलोनी कबलन तफकुदूनी, सब पूछो पूछो जिसको जो पूछना है, मैं हयात दूंगा, मैं जिंदगी दूंगा, मैं रिज़्क दूंगा, मैं बरकत दूंगा। दिन में मैंने बयान किया ना कि नहीं, अली रिज़्क देते हैं, इमामत रिज़्क देती है। अच्छा, हमारी ये परेशानी ले लो, मगर सवाल करने वाला उठ गया तो उसने क्या सवाल किया। मैंने कहा कड़वा, बहुत कड़वा जुमला है, परवा कुछ नहीं मुझे, भाई सवाल करने वाले ने क्या किया, भाई बहुत मजे से आप सुनते हैं, अभी मैं नहीं बताऊंगा उसने सवाल क्या किया। मगर 700 बरस के बाद एक यहूदी एक ईसाई खड़ा हो गया, कहे काश मैं उस वक्त होता। परेशानी क्या थी, परेशानी क्या थी, ये बेदार था, वो सोए हुए थे, आजान बेदार करने के लिए कि सोने के लिए, अली अकबर की आजान ब्यादा बेदार करेगी सुलाई देगी, मुजाहिद की आजान, मुजाहिद की आजान, मोहसिन करबला। तो अजीजाने ग्रामी 700 बरस के बाद एक यहूदी ईसाई कहता है काश मैं उस वक्त होता, यानी इमामत की आवाज गैर मुस्लिम भी सुनते हैं, गैर मुस्लिम भी सुनते हैं, दूसरा भी सुनता है, सब सुनते हैं ना, क्यों, वो जानते हैं इमामत के पास चश्मे हयात है, है चश्मे हयात है कि नहीं, चश्मे हयात है आपके पास, अलामत है, पहचान है, बताइए दुनिया के किसी कौम के पास हयात की अलामत है। है मैं नहीं पढ़ूंगा भाई, चश्मे हयात किस तरह इमामत है, इमामत हयात देती है, जिस तरह जनाब इब्राहिम ने परिंदों को जिंदा किया था, है मगर किसी कौम के पास नहीं, आपके पास, आपके पास हयात की अलामत है, आपके पास चश्मे हयात की अलामत है। क्या है, है माफ कीजिएगा, जिस मुल्क का सदर या वजीर आजम मर जाता है, झंडा झुक जाता है, वाह
अगर सदर मर जाए, अगर सदर मर गया, अगर वजीर आजम मर गया, झंडा झुक गया, और अगर जिंदा है झंडा खड़ा है, जिंदा है झंडा खड़ा है। हिंदी में झंडा कहिए, अरबी में अलम कहिए। अरे हिंदी में झंडा तो अरबी में क्या कहिएगा, आलम कहिए। बताइए हमारा आलम खड़ा रहता है कि झुका रहता है? ये ऐलान है हमारे पास, पर्दे गैब में चश्मे हयात है। हमारा सरपरस्त जिंदा, हमारा इमाम जिंदा, अलामत आलम है। आ जाओ पी लो। हिंदू आ जाए, ईसाई आ जाए, गैर मुस्लिम आ जाए, लिहाजा सबको बुलाओ। ऐसा जुमला न कहो कि आया हुआ भाग जाए। कल इमाम जमाना को क्या जवाब दोगे? क्यों भाई, अगर चलो हिंदू डॉक्टर है, हार्ट का स्पेशलिस्ट है कि नहीं, उसने बोर्ड लगा दिया कि मैं हार्ट का स्पेशलिस्ट हूं, क्या वो पाबंदी लगाता है कि मुसलमान आए यहूदी ना आए? क्या वो पाबंदी लगाता है मुस्लिम आए गैर मुस्लिम ना आए? नहीं, साइन बोर्ड है, जिसको हयात की जरूरत है वो आ जाए। अरे जब ये इंसान फर्क नहीं करता तो चश्मे हयात इमाम जमाना। अब अगर भगा दोगे तो क्या करोगे? कल इमाम जमाना से क्या कहोगे? इमाम जमाना फरमाते हैं बुलाओ बुलाओ सबको बुलाओ। अच्छा तो आलम है, मुतवजा है कि नहीं? तो गैर मुस्लिम भी आते हैं पीते हैं। बस मैंने कहना कड़वा जुमला है, सुनिएगा। महाराजाने गिरामी, मैं बहुत खुश नसीब हूं आप जैसे सामीन, और वो भी खतीब असर के सामने, अल्हम्दुलिल्लाह इनके सामने आज सनद मिल जाएगी। 700 बरस के बाद हमारे पास निशानी। काश मैं होता इन्हें इमामत की आवाज पर लब्बैक गैर मुस्लिम। आज हम इसको महसूस करते हैं, माफ कीजिएगा, है दुनिया में कितने मजहब हैं, कितने मजाहिब हैं, हिंदू है, ईसाई है, यहूदी है, जरतुश्ती है, कितने कितने हैं? है किसी मजहब के पास कोई लीडर जिसको सब सुनते हों? है किसी के पास है कोई लीडर जिसके सब सुनते हैं कि आज क्या निकले उनके दहन से, फिर उसका तजिया हो? एक लीडर इस दुनिया में जिसको सब पहचान इंतजार करते रहते हैं, यहूदी भी, ईसाई भी, हिंदू भी, साइंटिस्ट भी, फौजी अफसर भी, फिर वाशिंगटन में उनके जुमले पर तजजिया होता है। अब क्या कहा, ये कोई और लीडर नहीं, ये हमारा रहबर है, चाहे आयतुल्लाह खामनेई, चाहे आयतुल्लाह सिस्तानी। अरे आपकी मिनिस्ट्री में बहस होता है क्या? आज क्या कहा इतना काम नहीं है? अरे अमेरिका का संस्थान सुनता है, अमेरिका का पीएचडी सुनता है, यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर सुनते रहते हैं, आज क्या कहेगा, आज क्या कहेगा, माफ कीजिएगा, और आवाज देता है। अरे सुनो, जब खामनेई साहब को सुनते हैं तो क्या अली को ना सुनते? मगर परेशानी क्या है? परेशानी उनकी फिक्र इतनी पस्त थी, इतनी पस्त थी, वो उठे सवाल किया मेरे सर में कितने बाल हैं। माफ कीजिएगा, आज भी दुनिया देखती है कि सिस्तानी साहब क्या कहें, दुनिया देखती है रहबर क्या कहे, मगर हम अभी तक इसी में उलझे हुए हैं, जंजीर लगानी है कि नहीं लगानी है। कहा कड़वा जुमला है। अरे हमारे जवानों को किसमें फंसा के रखा है? ये दुश्मनान इस्लाम की साजिश है। हमारा जवान इतना पस, इतना पस। अरे दुनिया सुनती है हमारे रहबर को, आप ये सवाल करते हैं?
ये जाने दीजिए, आगे बढ़िए, शैतान की कमर तोड़िए, इस्लाम भेजिए बर मोहम्मद वार। अरे भाई बहुत पढ़ लिया भाई, नहीं बस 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 नहीं, एक सलावत तो भेजिए बर मोहम्मद वाले। लिहाजा शआर के साथ शऊर भी होना चाहिए। अब नहीं छेड़ूंगा शआर और शऊर को, मुमकिन है शआर हो शऊर न हो, मुमकिन है शआर हो शऊर न हो, शऊर होना चाहिए। फिक्र का बुलंद कीजिए, मुझे कहने दीजिए, जिनके पास इमामत हो उनकी फिक्र इतनी पस्त, मामूली मसले में कौम उलझ जाएगी, कौमों की हयात उनके तखय्युल पर है मौको। अगर देखना है कौम जिंदा है कि नहीं, ये देखिए फिक्र जिंदा है कि नहीं, ये ना देखिए लिबास कैसा, ये ना देखे खाते क्या हैं, ये ना देखे पैसा कितना कमाते हैं, ये देखिए उनकी फिक्र जिंदा है कि नहीं। हमारा जवान अभी बस रहा इसी में कि बस दो चार हाथ मार के बस हम मुतमईन हो जाएं, नहीं, वो एक जमाना था आप इमाम बाड़े के अंदर हुसैन हुसैन करते थे, हैं कोई सुनने वाला नहीं, आज वो जमाना नहीं, आज जमाना है इमाम बाड़े के अंदर इस तरह हुसैन कहिए कि आपकी आवाज अर्श तक पहुंच जाए। कौमों की हयात उनके तहय्युल पर है मौकू। सुनिए उलमा बैठे इसलिए ये जुमला पढ़ूंगा, इनसे माफी मांगा मगर बहरन को सुनाना चाहता हूं। ये शौक सिखाता है अदब मुर्गे चमन को, उसके बाद कहते हैं अल्लामा इकबाल, मजजूब फरंगी ने बंदाज फरंगी, महदी के तखयुल से जिंदा किया वतन को। अरे दावरा शेर, अगर अजहर साहब पढ़ते ना वहां तक वाहवा हो जाते। अगर अजहर साहब या यहां का कोई शायर पढ़ता ना वहां तक वाहवा हो जाते। अब मैं पढ़ा, मैं शायर तो नहीं हूं, हमसे कहते हैं कि आप दूसरे का सुनाते हैं, अच्छा सुन तो लीजिए दूसरे का। तो मजजूब फरंगी ने बंदा से फरंगी, महदी के तखयल से जिंदा किया वतन को। सुनिए, जब जर्मनी को जवाल आ गया, फिक्री जवाल, इक्तिसादी जवाल, सियासी जवाल, और जर्मनी कौम मरने लगी, तो उनका एक खतीब निकला, एक साइंटिस्ट निकला जिसका नाम था नत्शे, उसने आवाज दी, आ कौम वालों क्यों मर रहे हो, जो इस दुनिया में हुकूमत अदल कायम करेगा, पूरी दुनिया पर हुकूमत करेगा, वो हम ही में से होगा। वो कौन है, वो कौन है, कहिए इमाम जमाना, इमाम जमाना है ना जो पूरी दुनिया पर हुकूमत अदल कायम करेंगे। कहा सुनो, जो दुनिया में हुकूमत अदल कायम करेगा वो हम ही में से होगा, यानी नकली महदी बनाया। मैं उलमा से भाई आपसे नहीं, भाई शिकवा कोई नहीं आपसे, नकली महदी बनाकर कौम को जिंदा किया। अल्लामा इकबाल कहता है नकली महदी बनाकर कौम को जिंदा किया, आप बताइए जिसके पास असली महदी हो। भाई उनका अकीदा है मदी महदी, नहीं महदी हमारे यहाँ है ना, तो हमारी फिक्र कितनी बुलंद होनी चाहिए, लिहाजा फिक्र बुलंद कीजिए, जवान जवान हो जाए, घर से निकलिए या शैतान की कमर तोड़ने के लिए, या आओ ले नफ़ सदीकी, या किसी दोस्त को फायदा पहुंचाने के लिए, घर से सैर सपाटे के लिए ना निकलेगा, या दुश्मन की कमर तोड़ना, या दोस्त को, किस दोस्त को, जो सिगरेट दोस्त होता है उसी को फायदा पहुंचाने, आओ होते हैं ना भाई,
बहुत से सिगरेट, बहुत से पान के दोस्त होते हैं, आ खा लो भाई। अब पहले जब हम स्कूल में पढ़ते थे एक दोस्ती और होती थी, सिनेमा दोस्ती होती थी भाई। हालांकि मैंने कभी नहीं देखा भाई मेरे दोस्त थे, लेकिन दोस्त क्या कहते थे, आओ आज अच्छी सी पिक्चर है, कहते थे कि नहीं, अरे पैसा नहीं, अरे हम लगा देंगे, कहते नहीं। तो क्या इसी दोस्त को फायदा पहुंचाना है, हाँ सिगरेट वाले दोस्त को फायदा पहुंचाना है, घर से ही निकलो। अली अकबर आवाज दे रहा है, आप जवान हैं, घर से निकलो, घर से निकलो, दोस्त को फायदा पहुंचाने के लिए। किस दोस्त को? इस दुनियावी दोस्त को नहीं, बेहतरीन दोस्त को। वो बेहतरीन दोस्त कौन है? कुल असलकुम अलैह अजरन इल्ला المودت فی القربا, मोहम्मद आले मोहम्मद के बेहतरीन दोस्त हैं। एक सलावत भेजिए पर मोहम्मद वाले। यस, घर से निकलो यार, दोस्तों को फायदा पहुंचा, यानी मोहम्मद आले मोहम्मद को फायदा पहुंचा, अली को फायदा पहुंचा, हसन को फायदा पहुंचा, हुसैन को फायदा। बस इसलिए घर से निकलो तो जवान हो, जवान हो घर से निकलो अहले बैत की खदमत करने के लिए। बस ज्यादा जहमत नहीं दूंगा, मैंने बहुत वक्त लिया, हालांकि कुछ गोशे रह गए, मगर बहरहाल एक जुमला अर्ज करना चाहता हूँ, इसी पर आपकी जहमत तमाम। एक सलावत भेजिए बर मोहम्मद। तो वली फकीर वली अमर का दामन थामिए ताकि शैतान ये बुजुर्ग की कमर टूट जाए, इस जमाने में जरूरी है। तो भी मगर बहुत से लोग कहते, अरे जो भी है वो ईरान तक है, जो भी है वो इराक तक है, हमें क्या, वहां है, वहां है। नहीं अजीजान गिरामी, वली अमर को पहचानिए, वलायत फकीह को पहचानिए। हालांकि इस पर मजलिसें होनी चाहिए, परेशानी यह है कि हम सुनने के लिए तैयार नहीं। मैं बहसे हूं, परवाह क्या है, मैं बहसे हूं, बोलो, आप अपनी दलील दो, हम अपनी दलील देंगे। जब सलमान रुशदी ने पैगंबर की तौहीन की, हालांकि मुझे सीरत पैगंबर पढ़ना था जरा अली अकबर के सिलसिले में, लेकिन आप नहीं पढ़ूंगा, तौहीन की, अज़वाज मुतहरात की तौहीन की, पैगंबर की तौहीन की, मुतवज्जह हैं कि नहीं? तो इमाम खुमैनी, अच्छा ये भी परेशानी है भाई, से आपके जलालपुर में नहीं भाई, हाँ बाकी जगह पर, जैसे हमने कहा इमाम खुमैनी, कहते ये तीसरा इमाम कहाँ से निकला, हम बना दिया तीसरा इमाम, हमारे तो बारह ही इमाम हैं, है? तो खुमैनी साहब को इमाम कह सकते हैं? इजाजत है पढ़ूं? थक गए? अरे थक गए तो मुझे क्या कीजिएगा, मैं तो कल चला ही जाऊंगा। बच्चा ये दुश्मनान इस्लाम का मुकाबला कीजिए, कैसे कहा इमाम खुमैनी, कैसे कहा इमाम सिस्तानी, कैसे कहा इमाम खामनेई, अरे इमाम तेरा इमाम, तेरवा इमाम बना दिया। माफ कीजिएगा, सूरह फुरकान पढ़िए, सूरह फुरकान, जहां पर अल्लाह बंदगानी इलाही के सिफात बयान करता है, बंदगानी इलाही ऐसे ऐसे ऐसे, उनकी एक शान है बंदगानी इलाही की, والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما। अरे एक जवान से कहता है कुरान, अरे पढ़ो दुआए कुनूत, कल से ये पढ़ना भाई, सूरह फुरकान की आयत है, दुआए कुनूत पढ़ो, उलमा दुआए कुनूत में पढ़ते, परवरदिगार मुझे ऐसे बच्चे देना, ऐसी बीवी देना कि मेरा घर जन्नत बन जाए, है ना, और उसके बाद दुआ करो खुदाया मुझे मुत्तकीन का इमाम बना दे। अरे हुक्म खुदा है,
دعا کرو غلام رسول دعا کرو اے اللہ مجھے متقین کا امام بنا دے. کیا مطلب؟ ہمارے پاس تو ایک ہی امام المتقین ہے. نہیں توجہ فرما رہے ہیں, امام المتقین کون ہے؟ امیر المومنین علی ابن ابی طالب. صلوات بھیجے بر محمد ہے امام المتقین. تو یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ پروردگار مجھے امام المتقین بنا دے. کیا مطلب؟ علی بنا دے. کیا مطلب؟ میں حسن بن سکتا ہوں, علی بن سکتا ہوں, پھر قرآن کیا کہہ رہا ہے, خدا کیا کہہ رہے ہیں؟ اصل میں لفظ ایک ہے, معنی الگ الگ ہوتے ہیں, ہے نا بھائی. میں جلال پور آیا, آزہر صاحب ملے, السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں نے کہا آپ کے بچے کیا کرتے ہیں؟ کہا حضور اسٹوڈنٹ ہیں. میں نے کہا کس کلاس میں؟ کہا حضور ایٹھ میں ہے. مگر سلامت رہے. اشفاق صاحب سے ہی ملا, مولانا السلام علیکم, آپ کا بچہ؟ کہا اسٹوڈنٹ ہے. کس کلاس میں؟ ٹویلتھ میں ہے. میں کہا سلامت رہے. دوسرے کونسل صاحب ملے, دوست ملا, آپ کا بچہ کیا کر رہا؟ کہا حضور اسٹوڈنٹ ہے. کس کلاس میں؟ پی جی کر رہا ہے. پھر ایک صاحب ملے, آپ کا بچہ حضور اسٹوڈنٹ ہے. میں نے کہا کیا کر رہا؟ کہا پی ایچ ڈی کر رہا ہے. یہ کیا آپ آٹھویں کلاس کو بھی اسٹوڈنٹ کہتے ہیں, پی ایچ ڈی والے کو بھی اسٹوڈنٹ کہتے ہیں؟ اگر آپ نے آٹھویں کلاس کے بچے کو کہا اسٹوڈنٹ, کیا یہ پی ایچ ڈی والے کی توہین ہے؟ کیا توہین ہے؟ آپ کہیں گے نہیں, مولانا لفظ ایک ہے, معنی الگ الگ ہے. وہ آٹھویں کلاس مگر ایک قدر مشترک ہے. میں نے کہا کیا قدر مشترک؟ کہا وہ بھی علم تلاش کرتا ہے, یہ بھی علم تلاش کرتا ہے, یہ ایک درجے میں ہے, وہ سو درجے میں ہے. بس اس کا مطلب یہ ہے ایک لفظ مشترک ہوتا ہے معنی میں. بس اب جو کہتے ہیں وَجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ اِمَامًا, پروردگار مجھے امام بنا دے. امام کا مطلب کیا ہے؟ امام وہ ہے, توجہ سنیے گا, امام المتقین یعنی جس کو دیکھ کے انسان متقی بن جائے. یعنی پروردگار مجھے امام المتقین بنا دے, مجھے ایسا سچا بنا دے دوسرا مجھے دیکھ کر سچا بن جائے. مجھے ایسا نمازی بنا دے دوسرا مجھے دیکھ کر نماز پڑھنے لگے. نہیں امام المتقین نہیں. بہرحال آپ تھک گئے تو میں بھی تھک گیا بھائی, زیادہ تو نہیں عرض کر سکتا ہوں, مگر ایک جملہ امام خمینی. امام یعنی جس کو دیکھ کے انسان کسی صحیح راستے پر آ جائے. ایک صلوات بھیجیے بر محمد و آل محمد. تو امام خمینی اس وقت تھے ولی فقیہ جب سلمان رشدی نے اتنی بڑی غلطی کی. تو پھر امام خمینی نے قتل کا فتویٰ دیا. میں بچوں کو بتانا پڑتا ہے اگر ان کا بھائی احسان ہے علماء کا, قتل کا فتویٰ دیا ہے, ان کو قتل کر ڈالو, جہاں ان کو پاک ان کو قتل کر ڈالو. اس وقت وہاں کے اسپیکر تھے پارلیمنٹ کے آیت اللہ رفسنجانی. رفسنجانی صاحب آ گئے, حضور آپ نے فتویٰ دیا ہے اس کو کتاب میں رکھا جائے, نشر نہ کیا جائے. کہا کیوں؟ کہا اس لیے یہ دوسرے ملک میں مداخلت ہے, دوسرے کے ملک میں مداخلت ہے, لہذا. کہا پھر کیا ہوگا؟ کہا حضور اگر یہ نشر ہو جائے گا وہ ہمارے دشمن ہوں گے. کہا پھر کیا ہوگا؟ کہا حضور وہ ہم پر پابندیاں لگا سکتے ہیں. کہا پھر کیا ہوگا؟ کہا حضور حملہ کر سکتے ہیں, ایران کو برباد کر سکتے ہیں. تو فرمایا کیا ایران بچانے کے لیے میں اسلام کی توہین برداشت کرتا ہوں؟ کہ پیغمبر کی سیرت پر حملہ ہوتا رہے اور ایران بچانے کے لیے میں پیغمبر کی توہین برداشت کروں؟ اگر ایسا ہوگا ایران بچانے کے لیے فتویٰ کو روک دیا جائے تب میں ایران کا ولی فقیہ ہوں, اسلام کا ولی فقیہ نہیں. سبحان
لہذا میں اسلام کا ولی فقی ہوں، ایران کا ولی فقی نہیں ہوں، چاہے ایران رہے یا نہ رہے ہمیں دشمنان اسلام کے خلاف مقابلہ کرنا ہے، چاہے قربان ہی ہونا پڑے، اسی کی طرف بلایا تھا جناب علی اکبر نے، چاہے گھر رہے، چاہے جوان رہے، چاہے مسلم افسر سجا رہے، چاہے ابن حزم مزار رہے یا نہ رہے، مگر حق کا علم بلند ہونا چاہیے، یزید کی بیعت نہیں ہو سکتی ہے، حق کی بلندی رہے گی۔ ایک صلوات بھیجیے بر محمد و بہت بہت شکر گزار ہوں آپ کا، بہت الحمدللہ آپ نے نوازا اپنی محبت سے، اپنے بہرحال جتنے بھی بہرحال آپ نے مجھے بہرحال احترام بھی عزت بھی اور ہماری حوصلہ افزائی فرمائی میں کچھ نہیں دے سکتا، البتہ برتن گزارش ہے علمی بحثوں کو الحمدللہ علماء کو بلائیے اور علمی بحثیں ہوتی رہیں، الا انشاءاللہ الہی و سیدی مولایا و ربی اسلک بحق الزہرا و ابیہا و بعلیہا و بنیہا و سر المستضیفیہا اسلک ان صلی علی محمد اللہ اللهم اهدنا من عندك وافز علينا من فضلك وانشر علينا من رحمتك وانزل علينا من بركاتك، اللهم انصر الاسلام والمسلمين واخذل الكفار والمنافقين، اللهم ارفع راية الاسلام، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين، اللهم انصر جيوش المسلمين، اللهم انصر جيوش المؤمنين، اللهم اعطنا خير الدنيا والاخره واصرف عنا شر الدنيا والآخرة بحق محمد و اہل بیت الطاہرہ۔ سب مل کے پڑھیے گا میرے ساتھ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم قل لولیک الحجت ابن الحسن فی هذه وفي كل وليا وقائدا ودليلا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم